पहले हिमाचल प्रदेश, फिर उत्तराखंड और अब जम्मू कश्मीर। और कितने डिजास्टर चाहिए हमें समझने के लिए। फ्लड्स, क्लाउड बर्स्ट, लैंडस्लाइड, ये सिर्फ नेचुरल डिजास्टर नहीं है, अब ये सब हमारी अपनी वजह से हो रहे हैं। हमने इन खूबसूरत पहाड़ों को खोद खोद कर हाईवे बना दिए, टनल्स बना दिए और टूरिज्म के नाम पर उन जगहों तक रोड्स ले गए जहां जरूरत भी नहीं थी। पेड़ काट कर होटल्स बना रहे हैं, जंगलों को काट कर बिल्डिंग्स और शॉप खोल रहे हैं। ये एक बिजनेस का सोर्स बन गया है। अब माउंटेन्स वीक हो रहे हैं, जंगल खत्म हो रहे हैं और नदियों का नेचुरल फ्लो डिस्टर्ब हो चुका है। तो फिर नेचर रिएक्ट क्यों नहीं करेगा? इतने बड़े फ्लड डिजास्टर्स क्यों नहीं आएंगे? कुछ लोग कह रहे हैं देवी देवता नाराज हैं। शायद सही कह रहे हैं, क्योंकि हमने उनकी बनाई चीजों से बहुत छेड़छाड़ कर दी है। अब वक्त आ गया रुकने का। नेचर के साथ खेलोगे तो नेचर वापस जरूर खेलेगा। आपको क्या लगता है ये फ्लड्स क्यों आ रहे हैं? कमेंट्स में जरूर बताना और फॉलो जरूर करना फॉर मोर ट्रैवल वीडियोस।